नमस्कार। आज हम बात करेंगे हिकअप्स यानी हिचकी के बारे में, जो कि एक बहुत ही कॉमन प्रॉब्लम है और अगर वो एक बार शुरू हो जाए तो उसको रोकना बहुत ही मुश्किल हो जाता है। हिकअप्स का कारण क्या है? जब हम बहुत जल्दी खाना खा लेते हैं या अचानक से हम बहुत जल्दी पानी पी लेते हैं या फिर बहुत हम स्ट्रेस ले लेते हैं या फिर किसी कारण से हमारी ब्रीदिंग जब हम लेते हैं तो हमारा डायफ्राम ऊपर की तरफ आ जाता है, तो उसकी वजह से हमको हिकअप्स यानी हिचकी शुरू हो जाती है। तो आज हम बात करेंगे कि कैसे हम छोटी छोटी चीज़ों से हिकअप्स को रोक सकते हैं। जब भी आपको हिचकी आए यानी कि हिकअप्स आए तो आपको ठंडा पानी पीना चाहिए, वो भी गुड करके धीरे धीरे सिप लेते हुए आप पानी को पीजिए। और या फिर आप ठंडे पानी से आप गार्गल्स कर सकते हैं या फिर आप एक बर्फ का टुकड़ा लीजिए और धीरे धीरे उसको आप चूसने की कोशिश। हिकअप्स को रोकने के लिए आपको लंबी गहरी सांस लेनी चाहिए। जब भी आपको हिकअप्स आए आप डीप ब्रीदिंग करिए और कुछ सेकंड के लिए आप सांसों को रोक के रखिए। जब आप सांसों को रोकते हैं उसकी वजह से आपके लंग्स में CO2 इकट्ठी होती है और आपके डायफ्राम की पोजीशन सही होती है, जिससे भी आपके हिकअप्स यानी हिचकी बहुत ही जल्दी रुक जाती है। हिकअप्स का एक और रोकने का बहुत ही अच्छा उपाय है, आपके कान के पीछे एक एक्यूप्रेशर पॉइंट होता है। इसको रोकने के लिए आप क्या करेंगे, दोनों उंगलियों को आप अच्छे से अपने कानों के पर्दे को बंद करेंगे और अपने अंगूठे से पीछे कानों को प्रेस करेंगे हल्के हाथों से। इस तरह से आप 3 से 5 बार अपने कानों के पीछे प्रेस करेंगे अंगूठों की सहायता से, जिससे आपके हिकअप्स बहुत ही जल्दी रुक जाएंगे। तो कुछ छोटे छोटे उपाय हैं जिसकी वजह से हम अपने हिकअप्स को रोक सकते हैं। आप ठंडा पानी पीजिए, बर्फ को लीजिए, या फिर आपको अगर हिकअप्स नहीं रुक रही हैं तो आपको क्या करना चाहिए, नींबू का सेवन करना चाहिए। जब हम खट्टे का सेवन भी करते हैं तो उससे भी हमारी हिकअप्स बहुत ही जल्दी रुक जाती हैं। तो आप आशा करते हैं कि जब भी आपको हिकअप्स आए तो आप इन उपचारों से अपने हिकअप्स को रोक सकते हैं। थैंक यू।